कोरोना काल यानी महामारी, ऐसा हाहाकार जो ना पहले कभी देखा और ना सुना। हमारा सबसे बड़ा हथियार मास्क व सोशल डिस्टेंसिंग है। इस समय मुझे बहुत फोन आ रहे हैं कि बदलते मौसम के कारण या किसी इन्फेक्शन के कारण हर तीसरा व्यक्ति गला खराब, खराश और बलगम की शिकायत कर रहा है। ऐसे अवसर पर हम अगर कुछ छोटी चीजें घर पर कर लेंगे तो इम्यूनिटी भी बढ़ेगी और बचाव भी होगा और स्थिति ज्यादा खराब होने से बचेगी। गरारे करना सबसे पहला कदम है, जिसकी सही विधि का बहुत ही जल्द मैं वीडियो बनाकर पोस्ट कर दूंगी। गरारे करने से इमीडिएट असर पड़ता है। गला दर्द, खराश, भारीपन, बलगम में रिलीफ मिलता है, टॉक्सिन्स बाहर निकलते हैं। इसके बाद दूसरा कदम है थोड़ी सी मेहनत का। आपकी रसोई में ये सारा सामान, जिसमें मैंने ली है थोड़ी कच्ची हल्दी, छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का, मुलट्ठी, 2 छोटी इलायची, सौंफ, जीरा, अजवाइन, काली मिर्च, मेथी दाना और सौंठ, जिसे ड्राई जिंजर भी कहा जाता है। अगर आपके पास सौंठ ना हो तो आप अदरक का रस भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे मैं अच्छे से दिखा देती हूँ आप सबको। ये सामान बहुत आराम से, बहुत आसानी से आपके घरों में मिल जाएगा। इसको मैं 2 विधियों से बनाना सिखाऊंगी। पहली विधि है शहद के साथ, कैसे बनाएं इसे, और दूसरी विधि है गुड़ के साथ, इसे कैसे बनाएं। आइए सबसे पहले हम शहद के साथ इसे बनाना सीखते हैं। इसको मैं 2 विधियों से बनाना सिखाऊंगी। पहली विधि है शहद के साथ और दूसरी विधि है गुड़ के साथ। इसे कैसे बनाएं? आइए मैं पहले आपको शहद के साथ इसे कैसे बनाते हैं वो सिखाती हूँ। इसके लिए मैंने ये लिया है शहद। मेरे पास ये पतंजलि का शहद है, आप कोई भी शहद इस्तेमाल कर सकते हैं। 1 कटोरी में मैंने इस शहद को डाल लिया है। अब जो सामान मैंने आपको दिखाया था वो सारा सामान मैंने पीस लिया है और इस सामान को मैं इस शहद में मिक्स कर दूंगी। ये देखिए, ये पहला टिप तैयार हो गया है। इसे आप दिन में 2-3 बार ले सकते हैं, पर बहुत ज्यादा मात्रा में नहीं लीजिएगा, थोड़ा थोड़ा सा, आधे चम्मच से भी कम। इसे आप लेंगे तो आपके गले दर्द और खराश और बलगम में बहुत ज्यादा रिलीफ मिलेगा। और अब चलते हैं हम दूसरी विधि की तरफ। दूसरी विधि के लिए मैंने गैस पर ये बर्तन रखा है, गैस ऑन कर लीजिए। इसके लिए लिया है मैंने गुड़। गुड़ भी आप सबके घर में होता है। और इस गुड़ के साथ जो सारा सामान मैंने पीसा था हम उसको मिलाएंगे। इस गुड़ को मैंने थोड़ा कूट लिया है, इसे मैं इस बर्तन में डाल दूंगी। मैंने इस बर्तन में इसे डाल दिया है और इसमें मैं अब थोड़ा पानी मिक्स करूंगी, जिससे ये गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाए। इसे हम कुछ देर इसी तरह से पकने के लिए छोड़ देंगे। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो इसमें हम जो सामान मैंने पहले दिखाया है, अब मैं ये सारा सामान इसमें डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर दूंगी।
और इसे कुछ देर ठंडा होने के लिए छोड़ दूंगी। और इस प्रकार इसकी छोटी छोटी गोलियां बना लें। दिन में 1-2 बार आप इसे ले सकते हैं जब भी आपके गले में ज्यादा खराश हो और आपको बलगम आ रही हो। इन छोटी छोटी टिप्स की मैं सीरीज बना रही हूं। अगर आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करेंगे तो मेरी इन छोटी छोटी और कीमती टिप्स की वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचेगी। अंत में मैं कहना चाहूंगी कि किसी भी चीज का बहुत दिनों तक इस्तेमाल ना करें। जब जरूरत हो तभी इस्तेमाल करें। अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।